नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल हेल्थ टिप्स में स्वागत है। आपको हमने पिछली बार की तरह इस बार भी खांसी जुकाम से बचने के लिए जो हम मार्केट से सिरप लेके आते हैं उनके साइड इफ़ेक्ट से बचने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे हम आपको बता रहे हैं। अभी जो मौसम चल रहा है उसमें सर्दी जुकाम खांसी आम बात है और इन्हें हम दूर करने के लिए बाज़ार से कफ सिरप ले ला के भी परेशान हो जाते हैं और उनसे कुछ फ़ायदा नहीं होता। जब तक लेते हैं तब तक सही है और फिर वापस हो जाती है। आजकल के प्रदूषण भरे वातावरण व खान पान की वजह से पता ही नहीं चलता कि हम कब वायरल संक्रमण से शिकार हो जाते हैं, जिसके कारण हमारी रोगों से लड़ने की ताकत कम हो जाती है और हमें सर्दी जुकाम व खांसी जैसी वायरल बीमारियों की चपेट में जल्दी आ जाते हैं। सर्दी जुकाम होने की वजह से हमारे शरीर में कफ की मात्रा बढ़ जाती है, जिसे दूर करने के लिए हम अनेक प्रकार की दवाइयाँ कफ सिरप का सहारा लेते हैं। ऐसा नहीं कि बाजार में मिलने वाली जो दवाइयाँ हैं कफ सिरप हैं वो हमारे ऊपर असर नहीं करते हैं, पर ये करते क्या हैं कि हमारे शरीर में जो जमा कफ है उसको सुखा देते हैं, जिससे कई साइड इफ़ेक्ट होते हैं और हमारा शरीर कमज़ोर हो जाता है और अन्य बीमारियों को बुला देता है। कई बार तो कफ सिरप इतना ज़्यादा हमारे शरीर पर बुरा असर डालता है कि हमें चक्कर आना, नींद आना, सुस्ती जैसी समस्याएं होने लगती है। कई कफ सिरप में तो हमें पता भी है कि नशा होता है और हम इनके आदी भी हो जाते हैं। कई सिर पे तो गवर्नमेंट ने बैन भी लगा दिया है, ये बात भी हमें पता है। तो हम आपके लिए एक ऐसा ही घरेलू कफ सिरप लेके आए हैं जिसका हमारे शरीर पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और बहुत ही असरकारक है। तो आइए जानते हैं कि कैसे बनाएंगे इस कफ सिरप को, हमें क्या क्या सामग्री चाहिए। 100 ग्राम अदरक चाहिए। अदरक हमें जिसे पता है कि सर्दी जुकाम व संक्रमण रोगों से लड़ने के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि अदरक में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जिससे हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ती है और जिससे हम सर्दी जुकाम वायरल बीमारियों की चपेट में जल्दी से नहीं आते। दूसरी हमें चाहिए 1 कप शहद। शहद भी एंटीबैक्टीरियल है, एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं और ये हमारे शरीर में मौजूद बैक्टीरिया को खत्म करता है। और तीसरा हमें चाहिए 2 नींबू। नींबू में विटामिन सी होती है, पोटेशियम मौजूद होता है जिससे हमारी रोज रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है और एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाए जाते हैं इसमें। तो आइए हम आगे बताते हैं आपको। इसमें हम 1 कप गर्म पानी हमें लेना है। अब अपने नींबू के छिलके सहित हमें कद्दूकस करना है। जो नींबू लिए हमने उनको हम कद्दूकस करेंगे और अदरक को भी अच्छे से धोकर कूट लेना है। और अब नींबू के रस को गूदे से अलग कर लें और एक बर्तन में डालकर इसे गर्म करें। अब एक बर्तन में 1 कप गर्म पानी डाल दें और इसमें अदरक व नींबू के छिलकों का गूदा डाल दें और 5 से 7 मिनट तक हमें इसको उबालना है। पानी को छान के अलग करेंगे और ठंडा होने पर इसमें शहद डाल देंगे और फिर नींबू का रस इसमें मिला देंगे। फिर इस सामग्री को 5 मिनट के लिए गर्म करेंगे और फिर इसे ठंडा होने पर एक कांच के जार में डाल देंगे। अब जब भी आपको ज़रूरत हो, खांसी जुकाम हो हमें, तब हम इसका इस्तेमाल करेंगे। इसको इस्तेमाल कैसे करना है इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। इस सिरप में से छोटे बच्चों को 1 चम्मच गर्म पानी के साथ 1 घंटे के बाद हमें देना है और बड़ों को इस सिरप में से 2-2 चम्मच हर 4 घंटे बाद लेना है। फिर देखें आपकी सर्दी जुकाम और खांसी कैसे छू मंतर हो जाते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, हमारा ये नुस्खा कैसा लगा, हमें ज़रूर बताएं, कमेंट करें, शेयर करें, जिससे अधिक से अधिक लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। हमारी इस सिरप का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है आपके ऊपर। धन्यवाद दोस्तों।